Welcome back, class. So far we have discussed DC generator, its construction, working principle, EMF equation and types and other things. So DC generator complete topic has been covered. So now we will start DC motor. Okay, first we will discuss how DC motor will work, what is the working principle, at what principle it operate, then of course construction is same, so we are not going to discuss it again, and after working we will discuss a term known as back EMF, which is also very important. Question were frequently asked, what is back EMF and what are the significance of back EMF, so we will discuss back EMF. Then further moving, we will derive a torque equation for DC motor, which is also very important. And then finally we will discuss the types of DC motor, which is very same as just like DC generator. It is also same, separately excited, self-excited. There is also two types, separately excited, self-excited. And then in self-excited we will discuss DC series motor, DC shunt motor. So let's start one by one. Okay, just recall, just summarize what is generator and what is motor and at what principle it is working actually. Okay, suppose this whole paper act like a magnetic field, okay, and magnetic field is going across the paper, that inside the paper, like this magnetic field is passing inside the paper, so I am showing it by the cross. Okay, now if suppose a conductor is placed in this magnetic field, suppose this pen is a conductor, okay, and I am applying a force, that is this conductor is moving either in this direction, or I can move this conductor in this direction also by applying a force in this direction or in this direction. So once we apply a force, it is free to move in the magnetic field. So what will happen? There is a relative motion between this magnetic field and this conductor. So that's why an EMF gets induced into the conductor, which is the generating principle, which is the Faraday law, and the magnitude of induced EMF will be calculated from the formula E equals to B LV, where B equals to magnetic flux density, L equals to length of the conductor, and V is the velocity by which the conductor has been moved. Okay, so this is the just working principle of generator. Similarly, on this principle only generator work, okay, जिसको मैंने बहुत डिटेल में बताया है कि आर्मेचर फील्ड वाइंडिंग है, वो फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है, फिर आर्मेचर कंडक्टर का रोल प्ले कर रहा है और आर्मेचर कंडक्टर को रोटेट करा रहे हैं विद द हेल्प ऑफ मैकेनिकल इनपुट. ओके, सो अब मोटर में क्या करते हैं, सेम वे में अब मुझे मोटर डिस्कस करना है. ओके, सो देखिए मोटर के केस में अगेन मैंने एक मैग्नेटिक फील्ड कंसीडर किया है, जो कि जिसकी डायरेक्शन अगेन सेम मैंने माना इनसाइड द पेपर. ये जैसे होल पेपर मेरा एज अ मैग्नेटिक फील्ड की तरह बिहेव कर रहा है, ऐसे ये इसमें इनसाइड द पेपर फील्ड जा रहा है. ओके, सो एक कंडक्टर रख दिया, अभी भी ये कंडक्टर है ए बी, ए बी कंडक्टर है, ये यहां पे मैग्नेटिक फील्ड में रखा है. ओके, बट इनिशियली मैंने कंडक्टर को मूव किया था जनरेटर के केस में. इस केस में मैं क्या कर रहा हूं, इस कंडक्टर को आपने देखा मैंने एक सप्लाई से कनेक्ट कर दिया है, वी सप्लाई से सपोज कनेक्ट कर दिया वी. ओके, तो सप्लाई से कनेक्ट कर दिया तो क्लोज पाथ है, तो एक करंट फ्लो करेगी. ओके, मैंने सपोज किया करंट आई फ्लो कर रही है ऐसे इस डायरेक्शन में, कंडक्टर में ए से बी की तरफ करंट फ्लो कर रही है. ओके, सो बेसिकली मोटर का वर्किंग प्रिंसिपल यहीं से आता है. मोटर का वर्किंग प्रिंसिपल क्या कहता है कि अगर हम किसी करंट कैरिंग कंडक्टर को किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो उस पर एक फोर्स लगता है. इफ यू प्लेस्ड अ करंट कैरिंग कंडक्टर इन दिस मैग्नेटिक फील्ड, इट विल एक्सपीरियंस अ फोर्स. लाइक दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड, आई जस्ट प्लेस अ करंट कैरिंग कंडक्टर इन द मैग्नेटिक फील्ड, देन इट विल एक्सपीरियंस अ फोर्स एंड दैट फोर्स विल बी F equals to BIL, okay? That force will be F equals to BIL, okay? And direction of force will be calculated from the left hand rule, Fleming left hand rule, you all know, okay?
just put your three fingers mutually perpendicular, FBI, force, magnetic field and current. Okay, so what we know? We know the direction of magnetic field, we have the direction of current. What you are going to calculate? Direction of force. Kis direction mein conductor pe force lagega, use nikalna hai. To dekhiye, B aapka paper ke andar ki taraf, to maine aise niche kar liya. Current dekhiye A se B ki taraf, to ye current idhar se idhar, A se B. To ye jo force hai, aapko clearly mera thumb shayad dikh pa raha ho, to ye jo force hai, ye is direction mein force lag raha hai, idhar. Okay, that means from left to right. अगर मैंने मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन रिवर्स कर दी तो भी फोर्स की डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगी, और मैंने करंट की डायरेक्शन रिवर्स कर दी तो भी फोर्स की डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगी. दोनों में से कोई भी एक चीज मैं रिवर्स करके इस फोर्स का डायरेक्शन रिवर्स कर सकता हूं, क्योंकि आप अप्लाई करके देख लीजिए लेफ्ट हैंड रूल. ओके, तो ये है बेसिक प्रिंसिपल मोटर का. डीसी मोटर भी इसी प्रिंसिपल पे वर्क करता है. ओके, ठीक है. अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि डीसी मोटर का डायरेक्शन रिवर्स करना है तो क्या करेंगे, तो यहीं से जो मैंने अभी बताया, करंट की डायरेक्शन रिवर्स कर सकते हैं या फील्ड की डायरेक्शन. तो फील्ड की डायरेक्शन रिवर्स करने के लिए आप फील्ड के टर्मिनल को आपस में इंटरचेंज कर देंगे फील्ड वाइंडिंग के. करंट की डायरेक्शन रिवर्स करने के लिए हम आर्मेचर वाइंडिंग के टर्मिनल्स को आपस में इंटरचेंज कर सकते हैं, वो मैं अभी डिस्कस करूंगा. ठीक है, आई होप यहां तक तो समझ में आ रहा होगा. सो देखते हैं आगे. सो बेसिकली डीसी मोटर के लिए मुझे क्या चाहिए? मैग्नेटिक फील्ड चाहिए, तो मैंने लिखा मैग्नेटिक फील्ड चाहिए. कंडक्टर चाहिए, कंडक्टर चाहिए. और क्या चाहिए? इस कंडक्टर को सप्लाई चाहिए, दैट इज करंट इन द कंडक्टर. केवल कंडक्टर से काम नहीं चलने वाला है, मुझे करंट इन द कंडक्टर भी चाहिए. तो मैंने लिखा डीसी सप्लाई हैज बीन गिवन टू दिस कंडक्टर. ओके, सो ऑलरेडी हमने डिस्कस कर रखा है मैग्नेटिक फील्ड कैसे प्रोड्यूस होता है किसी भी मशीन में. इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज करते हैं. इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है? एक फील्ड वाइंडिंग को हम एक्साइट करते हैं, वो पूरे कोर को मैग्नेटाइज कर देता है. तो सिमिलर वे में, सेम वे में यहां भी पोल कोर है, फील्ड वाइंडिंग है, उसे डीसी सप्लाई देंगे. सेपरेट एक्साइटेड के केस में, सेपरेटली एक्साइटेड है अगर, तो डीसी सप्लाई दिया और वो रिक्वायर्ड मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर देगा. ओके, ठीक है. तो फील्ड वाइंडिंग जो है हमारा वहां पे है, जो कि जिसके थ्रू हम फील्ड को प्रोड्यूस कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए. फिर कंडक्टर है. कंडक्टर के लिए सिमिलर वे में वहां पे कंडक्टर था ईएमएफ इंड्यूस होने के लिए, वहां से हम ईएमएफ कलेक्ट करते थे. यहां पे कंडक्टर है, यहां भी आर्मेचर वाइंडिंग है. जैसे वहां पे आर्मेचर वाइंडिंग थी, यहां पे भी आर्मेचर वाइंडिंग है. दोनों को कंपेयर करते हुए चलिए, तो आर्मेचर वाइंडिंग भी है जो कि करंट कैरिंग कंडक्टर का रोल प्ले करेगी. करंट कैरिंग कंडक्टर का मतलब हमें आर्मेचर वाइंडिंग को डीसी सप्लाई देना पड़ेगा. फील्ड वाइंडिंग को तो सप्लाई देना ही देना है, क्योंकि फील्ड प्रोड्यूस करना है. अब वो आइदर सेपरेटली एक्साइटेड होगा तो अलग से सप्लाई देंगे, सेल्फ एक्साइटेड होगा तो आर्मेचर के थ्रू ही फील्ड कनेक्टेड होगा, आर्मेचर से कनेक्टेड होगा फील्ड. ओके, तो ये तीन चीज मुझे चाहिए. ठीक है, सो अब बेसिकली देखते हैं कि क्या हो रहा है, क्यों हमारा आर्मेचर रोटेट करने लगता है. हम आर्मेचर को सप्लाई, मोटर है, मोटर को सप्लाई से कनेक्ट किया, फील्ड उसके पास है, तो क्यों आर्मेचर हमारा रोटेशन शुरू कर देता है, इसको समझते हैं. ओके, कैसे मोटर वर्क कर रहा है. सपोज मैंने एक सिंपल दो पोल की मशीन कंसीडर की है, जो फील्ड प्रोड्यूस हुआ वो दो पोल है, नॉर्थ और साउथ. फील्ड की डायरेक्शन नॉर्थ से साउथ, कोई प्रॉब्लम नहीं, पहले भी बता चुका हूं. ये बीच में मैंने कंडक्टर रखा हुआ है, दैट मीन्स आर्मेचर कंडक्टर है. ठीक है, अब आर्मेचर को क्योंकि मैंने सप्लाई से कनेक्ट किया है, डीसी मोटर है, तो सप्लाई से जब कनेक्ट किया है तो इसमें करंट फ्लो हो रही है. मैंने अज्यूम किया है कि जो करंट फ्लो हो रही है, कंडक्टर जैसे आर्मेचर का कंडक्टर ऐसे है, अंदर की तरफ रखा हुआ, ऐसे अंदर की तरफ, तो करंट ऐसे जा रही है, फिर ऐसे वापस आ रही होगी, पूरी वाइंडिंग है, तो करंट अंदर की तरफ जा रही है. ओके, सो अंदर की तरफ करंट जा रही है. जब जाना है आप इनसाइड द पेपर है, तो हम इसे क्रॉस से रिप्रेजेंट करेंगे, तो मैंने क्रॉस से रिप्रेजेंट किया हुआ है. ओके, आर्मेचर की करंट ये है. सो एक और फिनोमिना आप लोग जानते हैं कि कोई भी करंट कैरिंग कंडक्टर है, उसके चारों तरफ उसका मैग्नेटिक फील्ड होगा. Every current carrying conductor has its own magnetic field. So accordingly, this armature will also produce its own magnetic field. And its direction will be easily find out with the help of right hand thumb rule. So just apply the right hand thumb rule and we can find the direction of armature flux. So current अंदर की तरफ है. अगर right hand thumb rule apply करें, thumb हमारा current की direction को show कर रहा हो, तो
जो फिंगर का स्पाइरल है ये फ्लक्स को दिखाता है। तो थंब नीचे की तरफ, शायद वीडियो में क्लियर दिख ना पाए लेकिन आप लोग समझ जाएंगे आइडिया, ये फिंगर का स्पाइरल है। ओके, सो आर्मेचर की फ्लक्स ये होगी, ये मैंने शो किया हुआ है एरो से, जो आर्मेचर था हमारा उसमें भी एक फ्लक्स प्रोड्यूस हुआ जिसकी डायरेक्शन ये होगी, ऐसे रोटेट कर रहा है फ्लक्स। तो राइट साइड में डाउनवर्ड है और लेफ्ट साइड में अपवर्ड है, क्लियर दिख रहा होगा आप लोगों को, ठीक है ना। सो होता क्या है, अब हमारे पास जो एयर गैप था, दैट मींस पोल था और पोल के बीच में ऐसे आर्मेचर था, बीच में जो गैप है यहां पे ऐसे, इस गैप में ये दोनों फील्ड है ना, ये जो दो गैप है, इस एयर गैप में हमारे पास दो फील्ड है, एक तो फील्ड की फ्लक्स है और दूसरा अब आर्मेचर का भी फ्लक्स है। ओके, क्या होता है, ये दोनों फ्लक्स एक दूसरे में इंटरेक्ट करते हैं और इसी की वजह से मोटर हमारा रोटेट करता है। कैसे, देखिए लेफ्ट साइड में ये दोनों फ्लक्स एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं, सेम डायरेक्शन में है, और राइट साइड में एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं। तो लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं कि फ्लक्स जो है की डेंसिटी बढ़ जाएगी और लेफ्ट साइड में नंबर ऑफ फ्लक्स कम होंगे, ठीक है ना। सो बेसिकली होगा क्या, कंडक्टर एक फोर्स एक्सपीरियंस करेगा, क्यों, क्योंकि ये जो फ्लक्स है इक्विलिब्रियम में आना चाहेगा, कोई भी चीज अपने आप को इक्विलिब्रियम में लाना चाहेगी, तो वो इस फ्लक्स को इधर पुल करेगी, है ना। तो इस डायरेक्शन में एक फोर्स इस पे वर्क करेगा और इस डायरेक्शन में ये रोटेट करने लगेगा आर्मेचर हमारा। और रोटेशन की डायरेक्शन आप लेफ्ट हैंड रूल से भी निकाल सकते हैं, एफ बी आई अप्लाई करके देखिए, एफ बी आई। ओके, सो फर्स्ट मैग्नेटिक फील्ड डाउनवर्ड है, बी नॉर्थ टू साउथ, और आई करंट इनवर्ड, देख लीजिए तो थंब इधर आ रहा है ना, ठीक है ना। तो ये है आपका फोर्स। तो यही है बेसिक मोटर का वर्किंग प्रिंसिपल, एग्जाम में आता है, आपको ऐसे ही डायग्राम बना के एक्सप्लेन करना है, लिखना है कि मोटर वर्क्स ऑन अ प्रिंसिपल दैट इफ अ करंट कैरिंग कंडक्टर इज प्लेस्ड इन द मैग्नेटिक फील्ड इट विल एक्सपीरियंस अ फोर्स। इन डीसी मोटर there is a field winding which will produce the required magnetic field and armature winding has been connected to DC supply, so there is a current in armature conductor, so armature flux and field flux interacted with each other and armature rotates, and how it will rotates you can explain it with the help of these two diagram. Okay, so working समझ में आ गया। अब दूसरा इंपॉर्टेंट चीज समझना जरूरी है डीसी मोटर में, बैक ईएमएफ। ये टर्म बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, व्हाट इज बैक ईएमएफ, सिग्निफिकेंस ऑफ बैक ईएमएफ, हाउ इट विल मेक डिसीजन डीसी मोटर सेल्फ रेगुलेटिंग, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सो बैक ईएमएफ है क्या। ओके, एक सिंपल सा फिनोमिना आप समझिए, हमारे पास ये डायग्राम देखिए, फील्ड है, आर्मेचर कंडक्टर है जिसमें करंट है, सप्लाई दिया आर्मेचर कंडक्टर में करंट फ्लो की और उसने अपना फ्लक्स प्रोड्यूस किया, दो फ्लक्स आपस में इंटरेक्ट किए और आर्मेचर कंडक्टर हमारा रोटेट करने लगा, इस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, आर्मेचर कंडक्टर हमारा रोटेट करने लगा, अभी जस्ट बताया। ओके, सो ये तो हो गया मोटरिंग ऑपरेशन, दैट मीन्स मोटर अब हमारा रन कर रहा है, बट आफ्टर मोटरिंग ऑपरेशन व्हाट विल हैपन। अब मोटरिंग ऑपरेशन के बाद ये जो आर्मेचर कंडक्टर इनिशियली स्टेशनरी था, रुका हुआ था, रोटेट नहीं कर रहा था, बट जब मोटर स्टार्ट हो गया तब तो ये रोटेट कर रहा है, इस डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है, दैट मींस अब ये रोटेट कर रहा है, दैट मींस ये फील्ड को कट कर रहा है, ये जो मेन फील्ड है इसे कट करेगा जब रोटेट करेगा, और दैट मींस इस फील्ड और इस कंडक्टर के बीच में रिलेटिव मोशन एस्टेब्लिश हो जाएगा। There is a relative motion between this magnetic field and this conductor because this conductor, like suppose ये conductor है, ये rotate कर रहा है तो इस flux field को cut करेगा, और जब भी field को conductor cut करता है तो conductor में एक EMF induce होता है, तो इस conductor में EMF induce होने वाला है। तो so we can say after motoring operation when motor runs it cuts the main field, okay? Armature conductors cut the main field, so there will be a induced EMF in the armature conductor also, and that EMF is known as back EMF. It is shown by the EB. EB से show करते हैं, जैसे EMF E तो just suffix एक B लगाते हैं, E back EMF,
और अभी ईएमएफ इक्वेशन आपने डीसी जनरेटर के केस में डिराइव भी किया था, ई की वैल्यू थी फाइव जेड एन पी अपॉन 60 ए, तो सिमिलर वे में बैक ईएमएफ ई बी इक्वल टू फाइव जेड एन पी अपॉन 60 ए। ओके, सो यहां से मैं कंक्लूड कर सकता हूं जो बैक ईएमएफ है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्पीड के और फ्लक्स के, फाइव और एन के, फाई और एन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। बाकी चीजें अगर मैं कांस्टेंट करूं, एन अगर स्पीड कांस्टेंट कर दूं, पी नंबर ऑफ पोल कांस्टेंट ही होगा, ए नंबर ऑफ पैरेलल पाथ कांस्टेंट ही होगा, 60 कांस्टेंट है, तो बेसिकली फाई और एन के प्रोपोर्शनल है। ठीक है, अब देखते हैं इस बैक ईएमएफ का सिग्निफिकेंस क्या है। ठीक है, अब देखिए ये जस्ट मैंने एक सेपरेटली एक्साइटेड डीसी मोटर बनाया है, सेपरेटली एक्साइटेड डीसी मोटर, ये डायग्राम है। ओके, सेपरेटली एक्साइटेड क्लियरली सीन है, देख सकते हैं ये फील्ड वाइंडिंग है, एफ एफ से शो करते हैं, ये फील्ड वाइंडिंग है, इसको मैंने सेपरेट डीसी सप्लाई दिया हुआ है, और ये हमारे मोटर का आर्मेचर है, आर्मेचर को भी डीसी सप्लाई से कनेक्ट किया क्योंकि मोटर है, मोटर को सप्लाई से कनेक्ट करेंगे, इलेक्ट्रिकल इनपुट दे रहे हैं, मैकेनिकल आउटपुट चाहिए, दैट मीन्स इस आर्मेचर जो शाफ्ट पे होगा ये रोटेट करेगा और इस पे हम मैकेनिकल लोड पुट कर सकते हैं। ठीक है ना, तो ये सेपरेटली एक्साइटेड डीसी मोटर है। ओके, सो सप्लाई से कनेक्ट किया, करंट यहां पे आई एल करंट फ्लो हो रही है और वही करंट आर्मेचर में जा रही है आई ए, तो दैट मीन्स आई एल इक्वल टू आई ए, नो प्रॉब्लम। ठीक है, जब हमारा मोटर रोटेट करने लगा, अभी मैंने बताया कि एक ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा कंडक्टर में जिसे बोलेंगे बैक ईएमएफ, तो सिमिलर वे में बैक ईएमएफ आर्मेचर में इंड्यूस्ड हो गया जिसे बोलेंगे ईबी। ठीक है, और आर्मेचर वाइंडिंग का रेजिस्टेंस है आरए, तो ये इसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है मोटर का, आप इसे जस्ट जनरेटर की तरह ही है, बस डिफरेंस क्या है जनरेटर में यहां पे लोड लगाते थे, अब क्या है यहां पे सप्लाई दे रहे हैं, जनरेटर में आर्मेचर से करंट लोड की तरफ फ्लो करती थी, यहां सप्लाई से मोटर की तरफ करंट फ्लो कर रही है। ओके, तो वोल्टेज इक्वेशन क्या होगा हमारा, वी इक्वल टू ईबी प्लस आईएआरए। ठीक है, केवल अप्लाई कीजिए, ये प्लस है ये माइनस है, प्लस माइनस। ठीक है, तो माइनस वी प्लस आई ए आर ए प्लस ई बी इक्वल टू जीरो, तो वहां से आ जाएगा मेरा ये, मैं लिख देता हूं, केवल अप्लाई किया माइनस वी प्लस आई ए आर ए प्लस ई बी इक्वल टू जीरो, मैं निगलेक्टिंग ब्रूश ड्रॉप, निगलेक्टिंग वी ब्रूश, ये जनरेटर के केस में भी बता रखा था कि यहां जो ब्रश है हमारे पास यहां भी कुछ वोल्टेज का ड्रॉप होता है, बट अभी मैं उसे निगलेक्ट करके चल रहा हूं। तो यहां से हमारा ये इक्वेशन आ जाएगा वी इक्व टू ई बी प्लस आई आर, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, सिंपल केवीएल है। तो यहां से मैं थोड़ा और इसे मॉडिफाई किया, आई ए इक्व टू वी माइनस ई बी अपॉन आर ए। ओके, ठीक है, ये हो गया आपका इक्वेशन। अब अगर मोटर में अगर मैं इस सप्लाई को ना चेंज करूं, या फिर संट मोटर है उसमें, दैट मीन्स सिमिलरली ऐसे सिंपली ऐसे समझिए, फील्ड वाइंडिंग की सप्लाई को मैं चेंज नहीं कर रहा हूं, फील्ड वाइंडिंग का रेजिस्टेंस और सप्लाई दोनों अगर कांस्टेंट है तो फील्ड की करंट नहीं चेंज होगी, करंट नहीं चेंज होगा तो फ्लक्स नहीं चेंज होगा, जो भी फ्लक्स प्रोड्यूस हो रहा है फाई वो इस फील्ड वाइंडिंग में कितनी करंट है, आई एफ अगर फील्ड वाइंडिंग की करंट है तो आई एफ के मैग्नीट्यूड के करेस्पॉन्डिंग ये फ्लक्स फाई है। ओके, तो अगर हमारा आई एफ कॉन्स्टेंट है तो फ्लक्स कॉन्स्टेंट है, तो सिंपली मैं कह सकता हूं अगर फ्लक्स को कॉन्स्टेंट रखता हूं तो ई बी प्रोपोर्शनल टू एन, बैक ईएमएफ के इक्वेशन से ई बी प्रोपोर्शनल टू फाइव जेड एन पी अपॉन 60 है, तो ई बी प्रोपोर्शनल टू एन अगर फाइव कॉन्स्टेंट है, तो वही मैंने लिखा है ई बी प्रोपोर्शनल टू एन। ओके, सो अब यहां से समझना है, देखिए इस इक्वेशन एक्सप्रेशन को देखिए, आई ए बराबर वी माइनस ई बी अपॉन आर ए, अगर सो व्हेन द लोड इज इंक्रीजेस, मोटर पे मैं लोड पुट अप कर रहा हूं तो ऑब्वियस है मोटर रिएक्ट करेगा, कैसे रिएक्ट करेगा, उसकी स्पीड डाउन होगी। ठीक है ना, मोटर पे मैं मैकेनिकल लोड पुट अप कर रहा हूं, जब नो लोड पे था मोटर फ्रीली रन कर रहा था, स्पीड हाई होगी, बट जैसे ही मैंने उस पर लोड पुट अप किया, लोड को इंक्रीज किया, तो ऑब्वियस है इसकी स्पीड डिक्रीज करेगी। तो मैंने लिखा है व्हेन लोड इंक्रीज स्पीड डिक्रीजेस, स्पीड डिक्रीज हो रहा है और बैक ईएमएफ स्पीड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है,
तो बैक ईएमएफ डिक्रीज होगा, दैट इज ईबी डिक्रीज हो रहा है, ईबी डिक्रीज हो रहा है, तो वी माइनस ईबी ये टोटल क्वांटिटी जो है वो बढ़ जाएगी, इंक्रीज होगी, क्योंकि वी में से मुझे ईबी को सब्ट्रैक्ट करना है और ईबी जो है हमारा डिक्रीज हो रहा है, दैट मीन्स ये जो टोटल डिफरेंस है वो बढ़ जाएगा, और जब ये डिफरेंस बढ़ जाएगा तो आईए बढ़ जाएगा, वी माइनस ईबी अपॉन आर, सो देयरफॉर करंट बढ़ जाएगी। सो अकॉर्डिंगली जैसे ही लोड बढ़ाया तो ऑब्वियसली मुझे ज्यादा करंट की जरूरत है, तो अकॉर्डिंगली क्योंकि बैक ईएमएफ डिक्रीज हो रहा है करंट बढ़ जाएगी, ठीक है। और इसका काउंटर जस्ट अपोजिट वे में भी, अगर लोड को हम डिक्रीज कर रहे हैं स्पीड बढ़ेगी, बैक ईएमएफ बढ़ेगा, ठीक है ना, तो बैक ईएमएफ बढ़ेगा तो ये जो डिफरेंस है वी और ईबी का ये जो है हमारा घट जाएगा, तो जब घट जाएगा तो इस एक्सप्रेशन में v माइनस ईबी अपॉन आर ए से देखिए, ये अगर ऊपर का टर्म अगर कम है तो करंट कम मिलेगी, सो करंट हमारी रिड्यूस हो जाएगी। सो इस वे में हम कह सकते हैं कि बैक ईएमएफ मेक्स डीसी मोटर सेल्फ रेगुलेटिंग, बैक ईएमएफ जो है हमारे डीसी मोटर को सेल्फ रेगुलेटिंग बनाता है, डेट मीन्स वो ऑटोमेटिक अपने आप को रेगुलेट कर रहा है, लोड बढ़ रहा है तो सप्लाई से करंट की डिमांड बढ़ा रहा है, लोड घट रहा है तो सप्लाई से करंट की डिमांड घट रही है, जैसे जैसे लोड पुट कर रहे हैं वैसे ही वो सप्लाई से करंट को एडजस्ट कर रहा है, ओके ठीक है। बैक ईएमएफ और सिग्निफिकेंस समझ में आ गया होगा। सो नाउ बैक ईएमएफ कवर हो गया, वर्किंग कवर हो गया, कंस्ट्रक्शन जनरेटर में ही कवर हो गया था। सो अब ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, टॉर्क इक्वेशन क्यों इंपॉर्टेंट है, इसका डेरिवेशन आता है, बहुत सिंपल डेरिवेशन है, डीसी जनरेटर का ईएमएफ इक्वेशन और डीसी मोटर का टॉर्क इक्वेशन, ये मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि सबको आना चाहिए, ठीक है। इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए, नोट्स है आपके पास, नोट्स में भी गिवन है, मैंने वीडियो में भी समझा दिया है, वीडियो में अपलोड कर दूंगा, आप लोग इसका भी रेफरेंस ले सकते हैं, बट ये टॉपिक आप अच्छे से कर लीजिएगा, टॉर्क इक्वेशन, ठीक है। सो हम ऑब्वियस है आर्मेचर रोटेट कर रहा है, ठीक है, तो डेट मीन्स आर्मेचर पे कोई टॉर्क या कपल लग रहा है तभी आर्मेचर रोटेट कर रहा है, तो उस टॉर्क या कपल की वैल्यू मैं निकालने जा रहा हूं, ओके। तो मैंने क्या किया है, जस्ट सिंपली एक व्हील कंसीडर किया, लेट अस कंसीडर अ व्हील ऑफ रेडियस आर, ओके, ये एक व्हील लिया जिसका रेडियस आर है और इस व्हील पे एक फोर्स अप्लाई हो रहा है, एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इस व्हील पे अप्लाई हो रहा है, ओके। अ फोर्स एफ इज अप्लाइड ऑन इट एंड व्हील रोटेट्स एट अ स्पीड ऑफ एन आरपीएम, ये व्हील जो है इस डायरेक्शन में रोटेट करेगा एन आरपीएम से, एन रोटेशन पर मिनट, ओके, और कैपिटल एन आरपीएम में और स्मॉल एन आरपीएस,